क्या आप जानते हैं, एक ऐसा नजारा जहां आसमान पक्षियों से भर जाता है और एक ऐसा गड्ढा जिसे इंसानों ने बना दिया पहाड़ जैसा। पार्ट 1। कभी कभी हजारों पक्षी एक साथ उड़ते हैं। इसे बर्ड मर्मरेशन कहा जाता है। ये बिना टकराए एक साथ दिशा बदलते हैं और पूरा आसमान जैसे जिंदा हो जाता है। पार्ट 2। रूस में मौजूद मिर माइन दुनिया के सबसे बड़े गड्ढों में से एक है। यह करीब 700 फीट गहरा और लगभग 3900 फीट चौड़ा है।